श्री राम दोस्तों, आज मेरे नए ब्लॉग में मैं आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बहुत अच्छे होंगे। और आप वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कमेंट ज़रूर कर देना दोस्तों, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, बेल आइकन भी दबा देना, क्योंकि आपको वीडियो मिलती रहेगी अच्छे से अच्छा। अपने राधे के लिए मैं ले आया हूँ राधे को। ऊपर जो है देख सकते हैं आप वो। और आज मैं इनके बारे में बताने वाला हूँ डाइटिंग के, कि डाइटिंग इनको क्या क्या खिलाना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। इनको दिख दोस्तों राधे आ चुका है और ये इनको क्या क्या खिलाना है, सेब खिलाना है, अमरूद खिलाना है, उसके बाद अनार खिलाना है और चने के दाल भीगे हुए वो खिला देना है आपको। और इनका फेवरेट तो अमरूद ही होता है, केला हुआ, मतलब फ्रूट में जो भी आप चाहें वो खिला सकते हैं, आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा प्रॉपर। और इनको ऐसे चाय नहीं पिलाना चाहिए और उसके बाद कॉफ़ी ये सब नहीं खिलाना चाहिए, नमकीन चीज़ नहीं खिलाना चाहिए इनको, नहीं तो ये रोगी हो जाते हैं, इनके बाल झड़ने लगते हैं नमकीन खिलाने से। और राधे हमारा बहुत समझदार हो चुका है, इस समय बहुत ज़्यादा समझदार हो चुका है दोस्तों, उसमें कोई दो राय नहीं। और इस समय इनको मैं सिखा रहा हूँ, और सिखाने का तरीका क्या है कि इनको सुबह सुबह बहुत अच्छे से ट्रेन करना चाहिए। अब जैसे सुबह हो चुकी है तो मैं आ गया हूँ छत पे लेके इनको, राधे को। और राधे हमारा ये देखो आराम से घूम रहा है, बहुत अच्छे से घूम रहा है दोस्तों। और ये सुनता नहीं बात को, कभी कभी कृष्णा है तो कृष्णा सुनता नहीं, राधे सुन लेता है, इसलिए मैं कृष्णा को ऊपर नहीं लाता, क्योंकि वो दौड़ता रहता है, बिल्लियों का डर रहता है दोस्तों, बहुत ज़्यादा डर रहता है। तो राधे को हम उठाते हैं, बुलाते हैं कि क्या बोलना है इनको। आओ राधे, ए राधे, बोलो दिनेश भाई, बोलो मम्मी रोटी दो, जय श्री राम, जय श्री राम। तो दोस्तों ऐसे ही सुबह सुबह आप लोग को सिखाना है बहुत प्रेम से। तो देखो जैसे राधे हमारा आ जाता है वो अपने, अभी बोलो उंगली पे आ जाओ तो उंगली पे तुरंत आ जाता है। राधे चुम्मी दे दो, ए राधे चुम्मी दे दो। और ये महकता बहुत बढ़िया है दोस्तों, क्योंकि ये शैम्पू से नहाता है राधे अपना, तो ये महकता बहुत बढ़िया है। और राधे हमारा हर बात सुनता है, देखो कितना प्यार से सुन रहा है, ये बहुत प्रेम से बातें करता है हमारा राधे। वो बहुत अच्छे से क्या देख रहा है, क्या हुआ, क्या हुआ हाँ? राधे बोलो दिनेश भाई, बोलो मम्मी रोटी दो, बोलो मम्मी रोटी दो, बोलो मम्मी रोटी दो। हे कृष्णा, हे कृष्णा, जय श्री राम, जय श्री राम, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, हेलो हेलो, बोलो, बोल दो, बोलो। तो अभी दोस्तों ये बोल नहीं पाता, यही प्रॉब्लम है इसकी, क्योंकि पता नहीं क्यों, और ये अपने बातें अपने भाषा में बात करता है ये। हाँ राधे, और सुनता बहुत गौर से है कि ये क्या कह रहे हैं, बहुत अच्छे से सुनता है। तो दोस्तों यही सब है। और ऐसे ही आप लोग को सिखाना है, सुबह सुबह ज़्यादा टाइम इनको सुबह देना चाहिए, क्योंकि सुबह इनका खाली पेट रहता है, सो के उठे रहते हैं, तो इसलिए इनको अच्छे से ट्रेन करने का सुबह ही टाइम होता है बढ़िया। और जब भी इनके सामने बैठें तो ये जो आपको सिखाना है, जो आपको करना है, उसी रूटीन से आपको जो है सिखाना है। और सुबह सुबह सिखाओगे, बराबर इनके सामने बोलोगे तो इनके समझ में आ जाएगा कि क्या कह रहे हैं। हाँ राधे बोलो। तो राधे से बहुत अच्छे से बात करना चाहिए, वो इनको बहुत प्रेम से रखना चाहिए, और इनको ऐसी चीज़ नहीं खिलाना चाहिए दोस्तों कि तकलीफ़ हो इनको, कि बाद में ये सब ज़्यादा दिक्कत हो जाता है। और राधे अपना बहुत अच्छे से रहता है, देखो आराम से बैठा रहता है, कोई दिक्कत नहीं है और कोई इशू नहीं। तो राधे हमारा सब जान रहा है कि क्या बातें कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। राधे बोलो मम्मी रोटी दो,
बोलो मम्मी रोटी दो। ए राधे, बोलो मम्मी रोटी दो। बोलो मम्मी रोटी दो। राधे बोल दो। देखो दोस्त आपके बोल रहे हैं, बोल दो। बोलो राधे, ए राधे बोल दो। बोलो मम्मी रोटी दो। बोलो मम्मी रोटी दो। देखा, ये अपनी आवाज़ में ही बातें करता है, बहुत अच्छे से बात करता है। देख रहे हैं आप, देख रहे हैं, बहुत अच्छे से बात करता है, बहुत प्रेम से। राधे बोलो मम्मी रोटी दो। ए दिनेश भाई, ए सारे क्या हुआ, क्या हुआ, हाँ? क्या हुआ राधे? ए क्या कर रहा हूँ, हाँ? बोलो मम्मी रोटी दो। बोलो मम्मी रोटी दो। ए दिनेश भाई, ए दिनेश भाई, ए कृष्णा, ए कृष्णा। देखो दोस्त तो बोल रहे हैं, बोल दो, एक बार और बोलो, बोल दो राधे। ए देखो नहीं गिर जाओगे, हाँ सही से पकड़ो, सही से पकड़ लो राधे। ए तो ये सब है दोस्तों, बहुत अच्छे से इनसे बातें करो, बहुत अच्छे से इनको रखो। हमारा राधे बहुत अच्छे से रहता है और कोई दिक्कत नहीं होता इनसे बात करने का, बहुत अच्छा लगता है इनसे जो है। और जब ये सीख जाएंगे ना तो बहुत अच्छे से ये बातें करेंगे, लेकिन आपको टाइम देना होगा और प्रॉपर इनको कम से कम 4 महीना 3 महीना इनको टाइम देना होता है, तब ये सीख पाते हैं, ऐसे नहीं सीखते। बहुत अच्छे से सिखाना होता है कि कोई दिक्कत ना हो, कोई इशू ना हो। हाँ? राधे कहाँ उड़ोगे? हाँ राधे, ए जाओ जाओ बैठो, जाओ बैठ जाओ, जाओ। हाँ। तो जितना इनके पास टाइम दोगे दोस्तों, उतना ही ज़्यादा बेटर होगा, वो बहुत अच्छा लगेगा इनको। और जैसे आप इनको उठा रहे हैं ना, डर रहा है वो, तो अपने सीने पे लगा के और इनकी मुंडी को जब सुहराएंगे ना बहुत अच्छे से जो है सीने पे लगा के, तो इसको लगेगा कि हाँ ये मेरे से प्रेम करते हैं, हमको कोई परेशानी नहीं पहुंचा सकते। राधे, ए राधे आ जाओ, आओ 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 आओ, आजा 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 आजा, आजा भाई, आजा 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 आजा। देखो कुत्ता था ना, कुत्ता था कि नहीं, अभी तुम्हें काट लेता ऊपर छत के। हाँ राधे, कुत्ता था ना, कुत्ता था। बोलो दिनेश भाई मम्मी रोटी दो। गुड मॉर्निंग, जय श्री राम, जय श्री राम। बोलो जय श्री राम, मम्मी रोटी दो। हे राधे बोलो मम्मी रोटी दो। बोलो मम्मी रोटी दो। हे कृष्णा, हे कृष्णा, गुड मॉर्निंग, जय श्री राम, जय श्री राम। तो जो भी आपको सिखाना है दोस्तों, वो आप सिखा सकते हैं प्रॉपर, वो बहुत अच्छे से सिखा सकते हैं। और इनको हम बैठा रहे हैं इस पर, तो बहुत प्रेम से ये बैठ गया है राधे हमारा, बहुत अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं। और तोता बैठेंगे जानो, बहुत अच्छा तोता है, बहुत प्यारा तोता है। ऐसे ही तोता बैठने चाहिए कि दोनों उंगलियां सामने हो, दो उंगलियां पीछे को हो, तब जानो सही है बैठना इनका। और तब ये जानो तोता बहुत अच्छा है, बहुत प्रेम से रहता है। और जैसे और कोई चीज़ हुआ, इनका चारों उंगलियां आगे ही हैं बैठ के, और ऐसे, तब जानो कि बहुत दिक्कत हो जाती है, और ये तोता फिर सही नहीं है। आओ
आ जाओ। तो ये दोस्तों देख रहे हैं हमारे राधे को। ए राधे बोल दो, बोलो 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 हेलो दोस्त, गुड मॉर्निंग। बोलो, बोल दो गुड मॉर्निंग। बोलो गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग बोलो। दोस्त से बोल दो राधे, ए राधे बोल दो। बोलो गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग बोल दो। तो ऐसे ही आप लोग को सिखाना है दोस्तों, बहुत अच्छे से और प्रेम से इनसे। बोलो जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। हे राधे, बोलो राधे राधे, राधे राधे, राधे राधे। बोलो राधे राधे। ए राधे, ए राधे, राधे, ए राधे, ए। सुन लो, देखो आपके दोस्त क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं बोलो ना। देखो, देख रहे हैं वो, कह रहे हैं बोलो। राधे आपका बोलता नहीं। हाँ, बोल दो राधे। बोलो सीताराम, सीताराम, गुड मॉर्निंग, जय श्री राम, जय श्री राम। राधे बोलो जय श्री राम। हाँ, क्या हुआ, बोलो जय श्री राम। हे राधे बोल दो, बोल दो, बोल दो सारे, बोल दो सारे। राधे, ए राधे, ए राधे बोल दो, बोल। बोलो जय श्री राम, जय श्री राम, गुड मॉर्निंग, जय श्री राम। क्या देख रहा है, उसे देख रहे हो? उसे देख रहे हो, चिड़िया को, चिड़िया देख रहे हो? हाँ राधे, क्या हुआ, कहाँ जा रहे हो? चलो चलो। हाँ, तो ये फिर उड़ गया। दोस्तों बहुत अच्छा लगता है, संतुष्टि मिलती है। जो है जानवर को पालना बहुत बेहतर होता है, लेकिन इनको प्रेम से रखा जाए बहुत अच्छे से इनकी। और ये चिड़चिड़ेपन क्यों हो जाते हैं, क्योंकि इनकी डाइटिंग जो होती है ना, खान पान, इनको खान पान ज़्यादा अच्छे से नहीं दोगे ना तो आपसे नाराज़ होगा और गुस्सा बहुत होगा, बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा। तब ये आपको देख के भगेगा, डर लगेगी इसको, बहुत ज़्यादा डर जाते हैं लोग। और जैसे आप इनके पास जाओगे तो भगेगा बहुत तेज़। तो ऐसे में क्या करना हो, जैसे आपका तोता काट रहा है दोस्तों, तो एक डंडी लीजिए, जैसे वो काटने को दौड़े आगे लगा दीजिए। ये तो आप वीडियो में यूट्यूब पे देखे ही होंगे, बहुत सारे तोते के बारे में बताते हैं। तो जैसे मैं बता रहा हूँ, अपना अनुमान है कि ये हमारा राधे और कृष्णा दोनों अच्छे से रहते हैं। और मैं दोनों कब जिलाया था कि कोई दिक्कत न हो, लेकिन ये बोलना नहीं जानते हो। मिर्ची जैसे इनका गला सफ़ा करवाना है। आ जाओ राधे आओ। तो जैसे इनका गला सफ़ा करवाना है, तो अपना जो है बंदर आ चुके हैं यहाँ पे। राधे, ए राधे, चलो चलते हैं। तो चल रहा हूँ दोस्तों नीचे, और देखता हूँ कृष्णा क्या कर रहा है। अपना अपना कृष्णा क्या कर रहा है। तो आ गया अंदर दोस्तों बहुत अच्छे से। और मैं देखता हूँ कृष्णा कहाँ है अपना। कृष्णा को देखना है, कृष्णा को लेके चलना है बहुत अच्छे से। कृष्णा, ए कृष्णा, क्या कह रहे हो? हाँ, कृष्णा, ए ए कृष्णा, ए कृष्णा, बुला लो कृष्णा को, बुला लो राधे, बुला लो कृष्णा को। तो चलिए दोस्तों, आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कमेंट ज़रूर करना। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम दोस्तों। और हमारा राधे ये अच्छे से रह रहा, अच्छे से रह रहा, अच्छे से रह रहा। राधे, ए राधे।
कहाँ जा रहे हो? तो चलिए दोस्तों, चल रहा हूँ अब। नहाऊंगा धोऊंगा, उसके बाद रानी को लेके निकलना है अपने